भाई सबसे पहले वाला वीडियो देखो यार, देखते हैं भाई क्या होता है लास्ट में। कन्या पूजन के लिए ले जाऊं? क्या हुआ दीदी, आपको कोई प्रॉब्लम है क्या अगर मैं आपकी बच्ची को कन्या पूजन के लिए लेके जाऊंगा तो? साहब, एक साफ सफाई करने वाले की बेटी को कन्या पूजन में कैसे? तो भाई देखते हैं क्या होने वाला है अभी। बच्चों तुम 2 मिनट रुको, मैं अभी प्रसाद लगा रही हूँ। आ जाओ बेटा। लो भाई देख लो। रजत, मैं तुम्हें करोड़े की बच्ची लाने को कहा था, ये किसे उठा के लेकर आए हो तुम? राधिका, ये भी तो कन्या ही है। तो भाई अब तुम नए हो तो भाई सब्सक्राइब करके जाना यार। वैसे भी मैं इन लोगों के साथ इसे बिठाऊंगी क्या? लोग इसे घर में नहीं बुलाते और तुम इसे